एक बार सूखा से सारी जलपरियां मर रही होती हैं तो ये तीनों दोस्त तोता, कबूतर और चूहा सबकी जान बचाने की सोचता है। तोता फावड़ा से गड्ढा खोदता है और देखते देखते तोता बहुत सारे तालाब बना देता है। फिर चूहा कबूतर की पीठ पर बैठकर आसमान में उड़ जाता है और बारिश वाले बादलों पर पहुंच जाता है। फिर बादलों को अपने दांतों से कुतर देता है और जोरों की बारिश होने लगती है। फिर सारे तालाब पानी से भर जाते हैं। फिर तीनों एक एक करके सारी जलपरियों को तालाब में ले जाकर छोड़ देते हैं। सारी जलपरियों की जान बच जाती है, लेकिन तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं